तो दोस्तों, आप भी अगर बनाना चाहते हैं इस तरह का काढ़ा जो आपका सर्दी खांसी से बचाव करे, तो वीडियो को लास्ट तक देखिए। नमस्कार दोस्तों, रेड चिलीज किचन में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं एक काढ़ा। ये जो काढ़ा है ये सर्दी और जुकाम जैसे बीमारियां जो होती है उसके लिए बहुत ही रामबाण उपाय है। और जैसे कि अभी बहुत सारा मौसम का जो चेंजेस हो रहे हैं, जो कुछ बीमारियां आ रही है जैसे कि कोरोना वगैरह, तो हमारा इम्यूनी सिस्टम हमें स्ट्रांग रखने के लिए ये जो काढ़ा है वो बहुत ही हेल्पफुल है। तो चलिए दोस्तों, बनाते हैं इस काढ़े को। तो दोस्तों, इस काढ़े को बनाने के लिए हमें क्या क्या इंग्रेडिएंट लगने वाले हैं वो हम एक बार देख लेते हैं। हमें लगेगी दालचीनी जो कि 2 इंच के करीब होगी, 3 लौंग और 12 काली मिर्च, ब्लैक पेपर, कद्दूकस किया हुआ अदरक, तुलसी की पत्तियाँ, सेंधा नमक, या आप नॉर्मल नमक भी ले सकते हैं लेकिन सेंधा नमक लेंगे तो बेटर रहेगा। उसके बाद 1 टीस्पून चाय पत्ती, शुगर, शक्कर, आप यहाँ पे हनी या शहद भी यूज़ कर सकते हैं, आधा कटा हुआ नींबू, 3 कप पानी। तो दोस्तों, ये इंग्रेडिएंट हो चुके हैं, तो अभी हमें क्या करना है, पतीले को जो है गैस पर चढ़ा देना है। तो पतीले को हमने गैस पर चढ़ा लिया है। अभी हमें इसमें 3 गिलास या 3 कप पानी इसमें ऐड करना है। तो दोस्तों, अभी ये जो काली मिर्च, दालचीनी और लौंग लिया था वो हम यहाँ पे इसको कूट लेते हैं, और ये जो तुलसी के पत्ते थे वो भी हम इसको अभी अच्छी तरीके से कूटने वाले हैं। तो दोस्तों, कूटने के बाद इस तरह से मोटा मोटा हमने इसको कूट लिया है। अभी हम क्या करेंगे, इसको जो पानी हमने रखा था इसमें ऐड कर देंगे। अब दोस्तों, पानी को अच्छी तरीके से उबलने देना है, और उसके बाद अभी हम जो अदरक था इसको हमने अच्छी तरीके से उसको भी पीस लिया था अच्छी तरीके से, वो हम इसमें ऐड कर रहे हैं। तो दोस्तों, अदरक ऐड कर दी है। तो दोस्तों, पानी उबलना स्टार्ट हो चुका है, तो अभी हम इसमें चाय पत्ती ऐड कर देंगे। ये चाय पत्ती बस कलर के लिए है और कुछ नहीं। और 1 टीस्पून शुगर लिया है मैंने यहाँ पे, शक्कर। आप यहाँ पे आप हनी या फिर या शहद यूज़ कर सकते हैं। अब ये डाबर का जो हनी है वो यूज़ कर सकते हैं, स्पॉन्सर्ड नहीं है, बस बता रहा हूँ आपको। और दोस्तों, आप चाय पत्ती के जगह पे ग्रीन टी अगर आपके पास है तो वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों, सब इंग्रेडिएंट जो है हमने वो पानी में मिला दिए हैं। अभी हमें क्या करना है, ये जो 3 कप हमने पानी लिया था तो इसको 1.5 कप पानी होने तक इसको उबालते रहना है। तो मुझे लगता है शायद इसको कम से कम 20 से 30 मिनट तो लगेंगे, और मीडियम आंच पे इसको रखना है, और 1.5 कप होने तक इसको उबालते रहना है। दोस्तों, अभी ये जो पानी उबलने चालू हुआ है, तो हमें क्या करना है, हमें ये जो एक ढक्कन होता है वो इसके ऊपर रख देना है, ताकि जो भी मतलब इसके औषधि गुण है वो मतलब भाप के ज़रिए कम ना हो, तो इसलिए इसको ढक के ही इसको पकाना है। तो दोस्तों, लगभग 15 मिनट हो चुके हैं, मैंने ढक्कन को हटा दिया है, और जो सारे फ्लेवर्स थे मसालों के वो सब पानी में अच्छी तरीके से घुल गए हैं, और गैस को भी अभी तेज़ कर दिया है, और 15 मिनट तक हम इसको ऐसे पकाएंगे। तो दोस्तों, ये जो काढ़ा है वो लगभग आधा हो चुका है, तो ये पूरी तरह से अभी रेडी हो चुका है। तो अभी हम इसको सर्व करते हैं। दोस्तों, अभी इसको हम कप में सर्व कर लेते हैं। कलर देख सकते हैं आप, तो खुशबू भी जो है वो बहुत अच्छी आ रही है। सब मसाले, तुलसी पत्ती जो हमने ऐड की थी, उन सबका यहाँ पे अच्छा खासा खुशबू आ रहा है। उसके बाद हम लास्ट में ये करेंगे कि इसमें 3-4 बूंद जो हमने नींबू लिया था वो ऐड कर देंगे,
याद रखना है, नींबू को हमें पानी में उबालना नहीं है। और उसके बाद थोड़ा सा सेंधा नमक जो होता है वो हमने इसमें ऐड करना है। एक बार इसको अच्छे से मिला लेते हैं। तो दोस्तों तैयार हो चुका है हमारा ये काढ़ा, जो कि सर्दी खांसी जैसी जो बीमारियां होती है उसके लिए बहुत ही रामबाण उपाय बोल सकते हैं आप इसको। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा आप प्लीज़ कमेंट में जाके बताइए, लाइक कर दीजिए वीडियो को, शेयर कर दीजिए आपके फ्रेंड सर्कल में, आपके फैमिली के सर्कल में, व्हाट्सएप के जरिए, जो भी सोशल मीडिया है उसके जरिए। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सबसे लास्ट में जो है सब्सक्राइब करके जाइए। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच, बाय बाय।